दोस्तों हमारे पास एक आई हुई है पैशन। तो इस पैशन में जो इशू आ रहा है वो आ रहा है इसका मीटर आगे से कट कट या फिर सिर सिर करके आवाज करता है। तो चलिए जानते हैं कि ये सिर सिर कट कट के आवाज क्यों करता है। मैं आपको बता दूं, जैसे कि आपकी आगे की ड्रम प्लेट जो होती है वो चलते चलते उसकी गिरारी है, और गिरारी का जो टेपर होता है वो चलते चलते घिस जाता है। इस कंडीशन में आपको क्या करना है, आप अपनी ड्रम प्लेट चेंज कर दीजिए। जैसे हम अपनी ड्रम प्लेट चेंज कर देंगे तो आपकी प्रॉब्लम सारी खत्म हो जाएगी। देखिए मेरे पास ये थी, मैंने इसमें डम्पलेट डाल दी है, और ये डम्पलेट ज़्यादा महंगी नहीं है, मात्र 650 समथिंग की आपको पड़ जाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।